अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। और एक हमारे लॉट में से एक कोहिनूर हीरा निकाल के लाया है। ये जो बच्चा है, ये बच्चा 4 दांत पे बरबरा है, अंडुल में। और बच्चे की वेट जब मैंने वहाँ से लिया था तो 22 केजी था। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अब बच्चे ने वेट गेन किया है 27 केजी। और इंशाल्लाह अभी और वेट गेन करेगा क्योंकि बच्चा सेट हो गया। दूसरी चीज़, ये बच्चा अगर जिन किसी की कुर्बानी का बजट नहीं है, जिनको चाहिए, तो लो बजट कुर्बानी के लिए ऐसे बच्चे हम अवेलेबल करके देंगे। और इंशाल्लाह इससे भी अच्छे अच्छे नग हम सबको देने की कोशिश करेंगे कि हर कोई कुर्बानी करे। और 4 दांत है बच्चे की। दूसरी चीज़ भाई, इसके सिक्के देखो सामने से। सिक्के भी माशाल्लाह एकदम अच्छे हैं, एकदम टाइट सिक्के का बच्चा है। और इसकी सीना देखो, पहली बार बच्चा पैर एकदम जाड़े पैर का है, सीना एकदम झंड है। चलने में तो हिरन है, हिरन देखो, छोड़ देते हो। और बहुत गर्म बच्चा है भाई, बहुत गर्म। थोड़ा जिसको अगर खेलना चाहिए तो खेल भी सकता है। ये देखिए, फ्रेंडली टाइप, खेलने के हिसाब से बहुत प्यारा बच्चा। कलर माशाल्लाह हिरन जैसा कलर है इसका।